नमस्कार दोस्तों, मैं लोकेश कुमार, टेक्निकल ट्रेनर इन टेक्नोसिम ट्रेनिंग सर्विसेज। स्वागत करता हूं आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम इंजन से रिलेटेड 3 इम्पोर्टेंट टर्म्स नॉकिंग, डिटोनेशन एंड प्री इग्निशन के बारे में डिस्कस करेंगे। आज हम बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में समझेंगे कि नॉकिंग किसे कहते हैं, इंजन में नॉकिंग के क्या कारण हो सकते हैं और नॉकिंग से इंजन में क्या नुकसान हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। नॉकिंग इंजन में दहन यानी फ्यूल का जलना कोई विस्फोट नहीं होता, बल्कि सामान्य कंबशन में फ्यूल नियंत्रित रूप से जलता है। अनियंत्रित दहन की स्थिति में दहन के समय विस्फोट उत्पन्न हो सकते हैं। इंजन में अनियंत्रित दहन के कारण जो असामान्य आवाज उत्पन्न होती है वह नॉकिंग कहलाती है। इंजन में दहन के समय उत्पन्न विस्फोट के कारण इंजन से खटखट की आवाज आती है। इसी आवाज को नॉकिंग कहते हैं। नॉकिंग को पिकिंग या पिंगिंग भी कहा जाता है। चलिए सुनते हैं नॉकिंग की आवाज कैसी होती है। नॉकिंग इंजन में नॉकिंग मुख्यतः 2 कारणों से उत्पन्न होती है। पहला डिटोनेशन एंड दूसरा प्री इग्निशन। डिटोनेशन एवं प्री इग्निशन 2 अलग अलग घटनाएं हैं। प्री इग्निशन इंजन में मुख्य इग्निशन से पहले ही फ्यूल का जलना प्री इग्निशन कहलाता है। डिटोनेशन इंजन में मुख्य इग्निशन के बाद ईंधन का जलते रहना डिटोनेशन कहलाता है। चलिए बात करते हैं हम प्री इग्निशन की। इंजन के कुछ समय तक चलने के बाद इंजन में पिस्टन के ऊपर कार्बन जमा हो जाता है। यह जमा हुआ कार्बन हॉट स्पॉट का कार्य करता है। इंजन के कुछ देर चलने के बाद यह हॉट स्पॉट हमेशा गर्म रहता है, यानी जलता ही रहता है। जब पिस्टन कंप्रेशन स्ट्रोक में होता है तो चार्ज का प्रेशर एवं टेम्परेचर बढ़ जाता है एवं हॉट स्पॉट के कारण स्पार्क प्लग द्वारा स्पार्क देने से पहले ही चार्ज में आग लग जाती है। चार्ज के जलने से हीट वेव्स उत्पन्न होती हैं। स्पार्क प्लग द्वारा स्पार्क देने से पहले ही चार्ज का जलना प्री इग्निशन कहलाता है। प्री इग्निशन की कंडीशन में जब पिस्टन टीडीसी पर पहुंचने वाला होता है उस समय स्पार्क प्लग द्वारा भी स्पार्क दिया जाता है, जिससे स्पार्क प्लग की ओर से भी चार्ज जलना प्रारंभ होता है एवं इस ओर से भी हीट वेव्स उत्पन्न होती है। यह हीट वेव्स आपस में टकराती है, जिससे एक असामान्य आवाज उत्पन्न होती है, जिसे हम नॉकिंग कहते हैं। एक बात आप सभी याद रखिएगा, डीजल इंजन में प्री इग्निशन नहीं होता, क्योंकि डीजल इंजन में कंप्रेशन स्ट्रोक में केवल हवा का ही कंप्रेशन होता है एवं डीजल का स्प्रे कंप्रेशन स्ट्रोक के अंत में किया जाता है। चलिए अब बात करते हैं इंजन में प्री इग्निशन के पॉसिबल रीजंस कौन कौन से हो सकते हैं। तो सबसे पहला है कंबशन चैम्बर में कार्बन का जमा होना। जमा हुआ कार्बन हॉट स्पॉट का कार्य करता है, जो प्री इग्निशन का कारण बनता है। दूसरा, वॉल्व का सीट पर अच्छी तरह ना बैठना। वॉल्व के सीट पर अच्छी तरह ना बैठने से वॉल्व अत्यधिक गर्म हो जाते हैं एवं हॉट स्पॉट का कार्य करते हैं, जो प्री इग्निशन का कारण बनता है। तीसरा, पिस्टन रिंग्स का घिस जाना। पिस्टन रिंग के घिस जाने से पिस्टन की गर्मी अच्छी तरह से सिलेंडर की दीवार को ट्रांसफर नहीं हो पाती, जिससे पिस्टन अत्यधिक गर्म हो जाते हैं। यह गर्म पिस्टन हॉट स्पॉट की तरह कार्य करते हैं एवं प्री इग्निशन का कारण बनते हैं। इसके अलावा स्पार्क प्लग भी हॉट स्पॉट की तरह कार्य करते हैं, जिससे प्री इग्निशन होता है। कूलिंग सिस्टम के सही काम न करने से भी इंजन अत्यधिक गर्म हो जाता है, जो प्री इग्निशन का कारण बनता है। कम ऑक्टेन रेटिंग वाला पेट्रोल प्रयोग करने से भी प्री इग्निशन की समस्या हो सकती है। चलिए अब बात करते हैं डिटोनेशन की। जब पेट्रोल या डीजल कंप्रेशन स्ट्रोक के अंत में अपने नियत समय पर पूरा नहीं जल पाता है एवं पावर स्ट्रोक के दौरान अनियंत्रित रूप से जलता रहता है, तो उस समय डिटोनेशन की समस्या उत्पन्न होती है। तो चलिए डिटोनेशन को समझने से पहले हम नॉर्मल कंबशन प्रोसेस को समझते हैं। जब पिस्टन कंप्रेशन स्ट्रोक में टीडीसी पर पहुंचने वाला होता है उस समय स्पार्क प्लग द्वारा स्पार्क दिया जाता है। इस स्पार्क के द्वारा चार्ज में आग लग जाती है, जिससे हीट वेव्स उत्पन्न होती है। यह हीट वेव्स एक समान वेग से आगे बढ़ती है एवं पूरा चार्ज जल जाता है। चलिए अब डिटोनेशन प्रोसेस को समझते हैं। जब पिस्टन कंप्रेशन स्ट्रोक में टीडीसी पर पहुंचने वाला होता है
उस समय स्पार्क प्लग द्वारा स्पार्क दिया जाता है, जिससे चार्ज जलना प्रारंभ करता है एवं हीट वेव्स उत्पन्न होती हैं। हीट वेव्स के कारण कंबशन चैम्बर का प्रेशर एवं टेम्परेचर और भी अधिक बढ़ जाता है। इस समय कंबशन चैम्बर में और भी कई हॉटस्पॉट बन जाते हैं। इन हॉट स्पॉट से चार्ज में आग लग जाती है एवं इनसे भी हीट वेव्स उत्पन्न होती हैं। यह हीट वेव्स आपस में टकराती है, जिससे असामान्य ध्वनि उत्पन्न होती है, जिसे हम नॉकिंग कहते हैं। नॉर्मल कंबशन में स्पार्क देने के बाद या डीजल इंजन में फ्यूल इंजेक्शन के बाद कुछ समय में ही हीट वेव्स पूरे चार्ज को एक समान रूप से जला देती है। डिटोनेशन की स्थिति में यह हीट वेव्स पूरे फ्यूल को जला नहीं पाती, उससे पहले ही एक नई हीट वेव्स उत्पन्न होती है जो मुख्य हीट वेव से टकराती है। चलिए बात करते हैं डिटोनेशन के कारणों की। तो सबसे पहला है ठीक समय पर फ्यूल के ना जल पाने के कारण। इसके बाद है फ्यूल की मात्रा का कम होना, फ्यूल की क्वालिटी अच्छी ना होना, इग्निशन टाइमिंग या फ्यूल इंजेक्शन टाइमिंग का सही सेट ना होना, वॉल्व टाइमिंग ठीक ना होना, कंप्रेशन रेशियो ठीक ना होना, डीजल का सीटेन नंबर का कम होना। ये सभी कुछ पॉसिबल रीजंस हैं जिसके वजह से डिटोनेशन की समस्या उत्पन्न होती है। अभी तक हमने जो 3 इंपॉर्टेंट टर्म्स डिस्कस करी, नॉकिंग, डिटोनेशन एंड प्री इग्निशन, इसका हम एक शॉर्ट ओवरव्यू एक बार फिर से देख लेते हैं। सबसे पहला है नॉकिंग। इंजन में अनियंत्रित दहन के कारण जो खटखट की असामान्य आवाज उत्पन्न होती है वह नॉकिंग कहलाती है। नेक्स्ट है प्री इग्निशन। इंजन में मुख्य दहन के पहले ही फ्यूल का जलना प्री इग्निशन कहलाता है। प्री इग्निशन से हीट वेव्स बनती हैं। हीट वेव्स के आपस में टकराने से नॉकिंग उत्पन्न होती है। लास्ट है डिटोनेशन। इंजन में मुख्य दहन के बाद कंबशन चैम्बर में मुख्य हीट वेव्स के साथ ही कई हीट वेव्स उत्पन्न होती हैं जो आपस में टकराकर नॉकिंग उत्पन्न करती है। चलिए अब बात करते हैं नॉकिंग, डिटोनेशन एंड प्री इग्निशन की वजह से इंजन में क्या नुकसान हो सकता है। तो प्री इग्निशन एवं डिटोनेशन के कारण इंजन सिलेंडर में प्रेशर व टेम्परेचर अनियंत्रित रूप से बढ़ जाता है, जिसके कारण इंजन को अत्यधिक नुकसान हो सकता है। जैसे पिस्टन में छेद हो सकता है, कनेक्टिंग रोड एवं क्रैंकशाफ्ट टेढ़ी हो सकती है या टूट भी सकती है, वॉल्व एवं अन्य भाग जल सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर आपके माइंड में इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या डाउट हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं।